मित्रों, कविता मंजरी कार्यक्रम में एक बार फिर आपका स्वागत है। कार्यक्रम की इस श्रृंखला में हम आपके लिए लाए हैं हिंदी के छायावादी कुछ प्रमुख कवियों की रचनाएं। इस क्रम में आइए सुनते हैं सुमित्रा नंदन पंत की कविता मैं सबसे छोटी हूँ। मैं सबसे छोटी हूँ, तेरी गोदी में सोऊं, तेरा अंचल पकड़ पकड़ कर फिरूं सदा माँ तेरे साथ, कभी न छोड़ूं तेरा हाथ। बड़ा बनाकर पहले हमको तू पीछे छलती है मात, हाथ पकड़ फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात। अपने कर से खिला धुला मुख, धूल पोंछ सज्जित कर गात, थमा खिलौने नहीं सुनाती हमें सुखद परियों की बात। ऐसी बड़ी न होऊं मैं, तेरा स्नेह न खोऊं मैं, तेरे अंचल की छाया में छिपी रहूं निष्प्रिय निर्भय, कहूं दिखा दे चंद्रोदय। मैं सबसे छोटी हूं, तेरी गोदी में सोऊं, तेरा अंचल पकड़ पकड़ कर फिरूं सदा माँ तेरे साथ, कभी न छोड़ूं तेरा हाथ। मित्रों, कविता के माध्यम से कवि अपने बचपन की माँ से अलग न होने की कल्पना को बड़े ही सुंदर ढंग से व्यक्त किया है। माँ शब्द और उससे जुड़ी हुई बचपन की हर याद जीवन को हमेशा ठंडक देती है, चाहे वो माँ का प्यार हो और चाहे माँ की फटकार ही क्यों ना हो। कविता में कवि वात्सल्य रस से ओतप्रोत एक छोटी बच्ची के रूप में कामना करता है कि वो अपनी माँ के आंचल से कभी अलग नहीं होना चाहती, क्योंकि माँ का आंचल ही बालक के लिए सबसे आनंददायक और सुरक्षित जगह है। बचपन से ही माँ के प्यार से वंचित कवि पंत ने अपनी कल्पना का सजीव चित्रण किया है।